यूपी के बरेली में हिंसा के बाद उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने कहा, एक कड़ा रुख इस पूरे मुद्दे पर अपनाया और उन्होंने कहा कि अगर मौलाना ने यह सोच लिया था कि यहाँ पर उनका शासन नहीं है तो वो गलत थे, ऐसी सजा देंगे, ऐसा इलाज करेंगे कि कई पीढ़ियां याद करेंगी। और फिर निकल गया बुलडोजर।